हेलो मिस्टर भद्र प्रताप जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिकअप द कॉल। आपसे किसी को अर्जेंट बात करना है। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर भद्र प्रताप जी, प्लीज पिकअप द कॉल।